जंग हार के जाएगा तू किधर, तुझको लाना पड़। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल के अंदर। आज हमारा टॉपिक है ऑस्कुलेशन ऑफ द हार्ट साउंड। ऑस्कुलेशन क्या होता है? ऑस्कुलेशन मतलब सुनना, हियरिंग, ऑस्कुलेट करना, ऑस्कुलेशन मतलब ऑस्कुलेट करना। ठीक है, कैसे सुना जाता है हार्ट का साउंड? देखिए, हार्ट के साउंड किससे प्रोड्यूस होते हैं? क्लोज ऑफ द वॉल ऑफ द हार्ट, क्लोज वॉल हार्ट के वॉल क्लोज होने पर हमें हार्ट के अंदर जो साउंड सुनाई देती है, लब और डब। कौन सी? लब और डब, LUBB और DUBB, लब और डब। ठीक है, ये आवाज़ दो सुनाई देती है, लेकिन हार्ट में चार प्रकार के साउंड प्रोड्यूस करता है। ठीक है, इसे हम साउंड फर्स्ट को S1 कहेंगे, साउंड सेकंड को S2 कहेंगे और साउंड थर्ड को S3 कहेंगे। ठीक है, देखिए, S1 साउंड कब प्रोड्यूस होती है, S2 साउंड कब प्रोड्यूस होती है, S3 साउंड कब प्रोड्यूस होती है और S4 साउंड कब प्रोड्यूस होती है। देखिए, S1 साउंड जब एट्रियम से ब्लड कहाँ आता है? वेंट्रिकल में आता है, और वेंट्रिकल में आते ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन होता है। कॉन्ट्रैक्शन होते ही AV वॉल्व, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोज हो जाएंगी। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोज हो जाएंगी। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोज होने पर हमें आवाज़ सुनाई देगी, लब। कौन सी? लब। और देखिए, ब्लड वापस गया किसमें? सेमिलुनार वॉल्व। ठीक है, सेमिलुनार वॉल्व के थ्रू ब्लड ऊपर गया, तो सेमिलुनार वॉल्व जो बंद होता है उस समय जो साउंड प्रोड्यूस होती हैं उसे डब कहेंगे। वो S1 हो गई लब और S2 हो गई डब। ठीक है, और देखिए, S1 हो गई और S2 हो गई, S3 कौन सी? देखो, S3 क्या होता है? ब्लड एट्रियम टू वेंट्रिकुलर में आता है, तब ब्लड वापस ये वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन होता है। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन होने पर सेमिलुनार वॉल में ब्लड जाता है। ठीक है, सेमिलुनार वॉल से ब्लड पास आउट होता है, तभी ये एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व ओपन हो जाते हैं। ब्लड रिगर्गिटेट वापस किस में चला जाता है? एट्रियम में। एट्रियम में ब्लड जाएगा तब जो S3 साउंड प्रोड्यूस होगी। ठीक है ना, ये एक डिफेक्ट है, एट्रियोवेंट्रिकुलर डिफेक्ट है। ये देखो, थोड़ा सा खुला रहेगा, देखो खुल जाएगा ऊपर की ओर कभी नहीं खुलता। ठीक है ना, ये एक एट्रियोवेंट्रिकुलर डिफेक्ट है। ठीक है, और जैसे S4 साउंड कब प्रोड्यूस होती है? देख, सेमिलुनार वॉल में ब्लड गया और वापस ब्लड वेंट्रिकुलर में आ गया। ठीक है, वापस ब्लड वेंट्रिकुलर में आ गया, थोड़ा सा रिगर्गिटेड हो गया, वापस जो वेंट्रिकुलर में ब्लड आएगा उससे S4 साउंड प्रोड्यूस होगी। और हम देखिए, आपको अपने पास स्टेथोस्कोप है, तो इससे हम क्या करते हैं? आवाज़ सुन के देखते हैं। ठीक है, क्या आवाज़ सुन के देखते हैं। ठीक है, ये ऐसे लगाया और इसको हम ऑन कर देते हैं। ठीक है, ऑन कर दिया, और देखिए, अब आपको यहाँ आवाज़ सुनाई देगी, लब डब लब डब। और देखिए, S3 और S4 आपको साउंड अभी नहीं सुनाई देगी, क्योंकि वो डिफेक्ट है, एक प्रकार का वॉल्व डिफेक्ट। ठीक है, हार्ट के वाल्व का डिफेक्ट। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के नोटिफिकेशन आइकॉन को जरूर हिट कर दीजिएगा, सारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। शेयर करते रहिए दुनिया को सफल बनाने के लिए, जैसे मैं आपको सफल बनाना चाहता हूं। एक्चुअली आप मेरा उत्साह बढ़ाते रहते हैं, इसीलिए मैं वीडियो बनाता रहता हूं। तो इसलिए मैं सारे कमेंट बॉक्स में नीचे आके पढ़ूंगा, एक एक का कमेंट देखूंगा, आपका फीडबैक कैसा है जरूर बताइएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।